नमस्कार मी जनता स्वागत करतो मी सध्या भीमा कोरेगाव मध्ये आपण जर पाहिलं तर प्रचंड गर्दी आपल्या माझ्या मागे जर पाहिली तर प्रचंड गर्दी या ठिकाणी भीमा कोरेगाव या ठिकाणी आपल्याला पाहिजे पाहायला मिळते प्रचंड लाखोचा जनसमुदाय या ठिकाणी भीमसागर या ठिकाणी ણ િછદ િછા�, � Physicaląd ાон ચજજા�, છ઺૾� આા� સજચા� ઝફા� સડ્ળ. ઙા� ા�ણ પ�િ सहा डिसेंबरला म्हणजे याच महिन्यामध्ये म्हणजे आज, आज एक आज एक जानेवारी आहे मागच्या महिन्यामध्ये सहा डिसेंबरला महापरिनिर्वाणला आपण पन्नास हजाराचं जेवण दिलेलं आहे किंवा गेल्या वर्षी भीमा कोरेगावचा हा उत्सव झाला त्याला देखील जेवण दिलं गेलं होतं परंतु त्याच्या त्या काळामध्ये काही वित्तीय अनियमिततेचे आरोप झाले जेवण पुरेशा प्रमाणात वाटले गेलं नाही अशा आरोपामुळं पार्टी संस्थेच्याची प्रतिमा थोडीशी मलिन झाली पण त्या बाबतीत तो विभागीय चौकशीचा पाठ तो चालू आहे परंतु यावर्षी एक जानेवारी अठराशे दोन हजार चोवीसच्या या प्रसंगात पूजन देण्याचं म्हणजे एक कोटी पंधरा लाख पार्टी खर्च करणार होतो त्यातले साठ लाखाचं चा जेवण धन्य होतं त्याचबरोबर तीस लाख आम्ही प वर्तमानपत्रांना डी जी आय पी आरच्या दरानं म्हणजे मंत्रालयाच्या स्तरावरती तीस लाख जाणार होते दहा लाख जी एस टी जाणार होता म्हणजे उरले केवळ पंधरा लाख म्हणजे बार्टीचा सहभाग हा नगण्य आहे हे जे बार्टीनं जो निधी वितरित केलेला आहे त्यांचं काम आणि त्यांचा निधी सगळ्यात मोठा आहे उत्तर प्रदेश भूलो पहले 2024 का नया दिन याद रखो आज हम लोग सौर्य दिवस पे भी गांव विजय स्तम्भ को नमन करने सल्यूट करने और अपने शहीदों को याद करने के लिए आए हैं। सर आज के दिन को लेकर क्या है? दूसरी बात मैं पिछले 10, 12, 15 किलोमीटर देख रहा हूँ जिस तरह का जोत उत्साह है हर साल बढ़ रहा है आज मुझे कई स्टेट के लोग यहाँ मिले यूपी के भी बंगाल तक के लोग जो है तेलंगाना के लोग भी आए हैं धीरे धीरे जागृति बढ़ रही है लोग तैयार हो रहे हैं डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर के कही गई बातों के पीछे पहरेदारी देने के लिए खड़े हो रहे हैं और मैं समझता हूँ मुझे बड़ी खुशी है कि लोग बड़ी संख्या में आ रहे हैं लेकिन आज के बाद क्या ये एक बड़ा सवाल है आज के बाद क्या करेंगे तीन दिन क्या करना है जब तक हम यहाँ आके और यहाँ से कुछ सीख के नहीं जाएंगे और बाबा साहब के विचारों पर नहीं चलेंगे तब तक तो यहाँ आने का फायदा क्या है तो हम यहाँ इसलिए आते हैं क्योंकि बाबा साहब ने एक हमसे आह्वान किया था कि यहाँ अपने पे आओ पुरखों को याद करो लेकिन हम एक बार महसूस करो कि हम अभी क्या मना रहे हैं सूर्य दिवस क्योंकि हमारे पुरखे कुछ करके गए थे गुलामी से आजादी के लिए हम क्या कर रहे हैं देश को तो दोबारा गुलाम बनाने का प्रयास किया जा रहा है जिस तरह से भाजपा के लोग आर के लोग इस देश को गुलाम बनाने के लिए लगे हुए हैं देश देश के के सरकारी इंस्टीट्यूशन खत्म कर कर रहे हैं लोकतंत्र की हत्या रहे हैं चालीस से ज्यादा एम जो है सदन के उनको निलंबित कर दिया गया है अपनी मर्जी से कानून पास करा ले गए तो ये भी तो भी लोकतंत्र की हत्या है बाबा साहब अम्बेडकर को मानने वाले लोग फिर इस इसमें चुप क्यों हैं? इसलिए मैं यहाँ से इस धरती से आग्रह करूंगा जैसे सुभा, नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने एक नारा दिया था कि तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा आज समय है कि एकजुट हो गए हमें राय सत्ता भाजपा छीन